हेलो दोस्तों, टेक वर्ल्ड में आपका स्वागत है। तो आज हम देखते हैं कि जो है कौन सा रिव्यू करना है। तो मेरे सामने जो है ये कीबोर्ड जो है, ये मैंने मैकेनिकल कीबोर्ड लिया हुआ है। तो ये मैंने परचेज़ किए हुए 400 करीब हो गए। तो इसमें काफ़ी कुछ दिक्कतें अब आ गई है, जैसे ये स्पेस बार नहीं चल रहा है, यहाँ जो है कंट्रोल ये नहीं चल रहे हैं, ये नहीं चल रहा है, ये विंडो की नहीं चल रहा है। तो ये लाइन से जो है 1 2 3 4 ये चारों की जो है ये बेकार अब हो चुके हैं। फिर भी वर्क कर रहा है बाकी सब, ये देख लीजिए। ठीक है, तो ये देखते हैं ये कौन सी कंपनी का है। ठीक है, काफ़ी दिन हो गए हैं तो ये मुझे याद भी नहीं। तो ये है आपका मैकेनिकल की, ये मॉडल देख लीजिए HB KB366L। ठीक है, ये इसका सीरियल नंबर है। ठीक है, तो ये देख लीजिए मेड इन चाइना है। तो काफ़ी चला है, 4 साल कम नहीं होते। और हमने तो भाई दबा के गेमिंग खेला है। ठीक है, अब इसमें जो है ये 4 की नहीं चल रहे हैं। ठीक है, ये 4 की नहीं चल रहे हैं, तब इसका अल्टरनेट हमें चाहिए था। तो हमारे पास एक जो है और भी कीबोर्ड है जो साथ में पैरेलल में लगा दिए हैं। ठीक है, यहाँ देखिए। तो अब जो है ये देखिए, ये कीबोर्ड जो है ये भी यूनिक है। अभी इसको रोल कर सकते हैं, देखिए ये रोल है, ये रोल कीजिए, ये देखिए ये रोल हो गया। ठीक है, इसको भी 4 साल हो गए। तो ये बाद में लगा जब ये ख़राब हो चुका है ना इसका 4 की, तब इसको साथ में लगा के इसका देखिए इस तरह से ये होता है। ये भी मैंने 1500 में लिया था अमेज़न से। तो ये भी देख लीजिए यहाँ पे की। तो अब इसके भी कुछ इस साइड के ख़राब हो चुके हैं, यहाँ के इस साइड के पोर्शन। बाकी की इधर चल रहा है, स्पेस चल रहा है, ये चल रहा है। तो इतने दूर के ये भी ख़राब है। तो अभी हम चेक कर लेते हैं, आपको दिखाते हैं कि कैसा लगता है। ठीक है, ओके। तो ये देखिए मस्त है गाइस। ये देखिए कंप्यूटर स्टार्ट हो चुका है, काफ़ी मस्त है। ठीक है, ये देखिए।